बहुत बहुत स्वागत। आज आम पाउरुटी को नहीं तैयार करना क्रिस्पी कटलेट जहाँ बनवा अति सहज मेयोनीज हो कि टमाटो सॉस सहित गरम गरम खाया को बहुत टेस्ट लगी था। तो आशा करुचे आज रेसिपी आपको बहुत भल लगे। भल लगे वीडियो को लाइक करूँ, शेयर करूँ एवं एमती नुआ नुआ वीडियो नोटिफिकेशन पाइबापी सब्सक्राइब कलापर पाखे बेल आइकन प्रेस कर दिंतु। तेज चलते देखी ना आज रेसिपी। तो ये बन जाइए मीडियम साइज 6 पीस ब्राउन ब्रेड व्हाइट मल्टीग्रेन को भी ब्रेड नहीं पारे किंतु गोटे 2 पीस एक्सट्रा नहीं थे द्वारा दरकार पड़े आराम से यूज करेंगे बड़ी गले स्टोर कर भी पारे। सहित नहीं जाइए 4टी छोट साइज सीझा आलू मीडियम होते 3टी और बड़ साइज रहा 2टी आलू नहीं जाए। छोट छोट कटा पियाज गोटे बड़ साइज कटा गाजर छोट छोट सामान साइज काटी रखी फाड़े कैप्सिकम को जदि आपको मिलूँ तेज बहुत बढ़िया कटलेटर टेस्ट को बढ़ाई दे था और सुंदर भी देखा जाए। तो ग्रीन मटर कि मीठा मक्का को नहीं जिबे 2टे कंचा लंकार कटा कि राग जी खाइबे से अनुसार कम बेसी करने 2 इंच अदा को छेची नहीं बहुत बढ़िया टेस्ट दे था कटलेट रे नेबे निहाती। लेंबू नहीं जाइए कि जगह चटपटा फ्लेवर पर चाट मसला नहीं जापरेंगे। फ्रेश कटा धनिया पत्र कॉर्नफ्लोर कि जगह नहीं पारे आरारूट पाउडर ना तो चाउलर गुंड भजा जीरा गुंड बहुत बढ़िया बास्ना बढ़ाई थाए कटलेट्र। हलदी गुंड काश्मीरी लंका गुंड जोटा कि राग कम रहा सहित बढ़िया नेचुरल रेड कलर दे थाए। गरम मसला लुण आस्त नहीं जाइए छाणीवाई किसी तेल। तो प्रथम नहीं पाउरुटी को एमती छोट छोट खंड करके गोटे सुखा ब्लेंडिंग जार रे भल भाव ग्राइंड करनबा जहाँ को आम कही था ब्रेड क्रम्स जेकोसी जिनस को बाइंड करे हो कि छणा जिनस को सुपर क्रिस्पी बनवार आम यूज करते एमती आपको स्टोर करके बाहर एयरटाइट कंटेनर में रखिपारे 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत। किंतु जदि पैन रे हल्का खाली भाजी ने लो फ्लेम रे क्रिस्पी होगा पर्यंत तेबे ताको आपण 3 सप्ताह जाए भी स्टोर करेंगे। तो ये मुझे गोटे बड़ मिक्सिंग बाउल नहीं जाइए सीझा रखी आलू को चकटिकी सहित बाइंड करने भरिकी बड़ चामच 4 बड़ चामच ब्रेड क्रम्स दे दूची 2 बड़ चामच कॉर्नफ्लोर कि जगह आरारूट पाउडर ना तो चाउलर गुंड भी नहीं पारे कटा पियाज गाजर कैप्सिकम कटा धनिया पत्र अदा कंचा लंका हाफ चामच हलदी गुंड हाफ चामच भजा जीरा गुंड हाफ चामच गरम मसला गोटे चामच काश्मीरी लंका गुंड स्वाद अनुसार लुण हाफ चामच लेंबूर रस कि चाट मसला आ सबू जिनस को देके आम भल भाव चकटी चकटी गोल नवा जमी एठी मु करुँची। किंतु मन रखु ए बिल्कुल भी पानी देवेनि आराम से आमर सीझा आलू सहित सबू जिनस एमती भल भाव चकटी हो जाए। तो ये आमर पूरा जमी अटार चकटा होता है सेमितिया हो गला। तो एमती हवा दरकार हाथ में लगुन अठाड़िया भाया तमें जानवे जे परफेक्ट हो गला कटलेट्र सेप देवाई। किंतु जब अठाड़िया हाथ को बेसी लगुए तेज आउ टे आवश्यक अनुसार पाउरुटीर गुंड कि ब्रेड क्रम्स ना तो कॉर्नफ्लोर भी दे पारे। तो ये आम सब कटलेट्र सेप देवा स्टार्ट करवा प्रथम हाथ में लगे ना अल्प टिके रिफाइन तेल मझे मझे एमती लगे और बनई ने सहित अल्प टिके मुझे लेंबूर साइज गोल करी आप छोट बड़ को भी साइज तैयारी करें। तो आपको लेकिन प्रथम एमती चापी नेला पूरा चिकन भाव में करनबा गोटे गोल तापर हल्का हाथ में पापुली साहाଯ୍य एमती प्रेस करनबा तार साइड रे फटा दाग न रही ताकू भी सब सील करनबा एमती जमी एठी मु करूँ आप देखिपुंट कहीं फटा दाग जदि रही तेल अधिका छाणिला बेलू सोक कर नहीं जाए कटलेट। एमती सब बन नेला आप चाहिए यही स्टेज रे सबको गरम तेल रे डायरेक्ट छाणी पारे ना तो अल्प तेल देकी पैन रे भी हल्का भाजी पारे सबको क्रिस्पी होगा जाए ना तो आहरी सुपर क्रिस्पी आउ टेस्टी आहरी होगापाई आम ए आउ गोटे स्टेप बनवा आर कोटिंग ये देखो मुझे 3 बड़ चामच कॉर्नफ्लोर नहीं जाइए सहित किसी पानी नहीं कि सबू जिनस को भल भाव फेंटी नहीं जमी किसी आंट जिनस न रुहे आउ ये आमर पतला घोल भी हो जाए रेडी। ता सहित आम एमती कंटा चामच साहाଯ୍य बुड़े नवा गोटे 2 थर केयरफुली एमती बन रखि पाउरुटी गुंड कि ब्रेड क्रम्स सबुआड़ भल भाव सामान भाव कोट कर नवा आउ एक्सट्रा जो गुंड रहीगला एमती आम हल्का हाथ में झाड़ी नवा आ धीरे धीरे हल्का से प्रेस भी करनवा जमी टाइट हो सब गुड़िक लगे। तो देखिपारे ये आमर सब बिल्कुल रेडी होगला छाणीवाई आपको आप एयरटाइट कंटेनर में आराम से स्टोर कर रखिपारे 7 दिन पर्यंत फ्रिज भितर जिते बड़े भी इच्छा गरमा गरम तेल रे आप काढ़ी फ्रिज रू छाणिकी एंजॉय करें।
तो तेल ये आमर हो जाए मीडियम गरम। एबे आम ए गोटी गोटी कर केयरफुली देदेबा आमर कटलेट गुड़ी को। किंतु मन रखु बेसी पूरा फुल करेनि। मुझे 3-4टी करके छाणी नौची। धीरे धीरे जमी आमर ये बबल्स गुड़िक कि फुटका गुड़िक सब कमेबा स्टार्ट हम। तापर ये देखो जमी आम पातिया साहाଯ୍य उल्टाऊँचे सेमितिया सुविधा होता है। तो केयरफुली जेकोसी गोटे साइड को आणिकी आप उल्टे ने। तो एमती मझे मझे उल्टे पलटाई कि लो मीडियम फ्लेम आपको आम छाणी नवा जिते जाए ये पूरा गोल्डन ब्राउन कलर हवा सहित क्रिस्पी न हो जाइए। तो ये आप देखिपुर आमर सब कटलेट गुड़िक के सुंदर भाव में छाणी कि गोल्डन ब्राउन कलर आसवा सहित ऊपर को ऑटोमेटिक उठिक आसला। एमती हेल्ले जानवे पूरा भीतर जाए भी बहुत बढ़िया भाव में छाणी। तो ये आम तेलर भल भाव में छाणिकी गोटे जगह को काढ़ी नवा। आर साउंड आप शुणिपारे ये केते क्रिस्पी होती। तो आपको एवं तार एक्सेस तेल चली जावाई टिश्यू पेपर उपर थोईदबा आ बन नवा बाकी सब कटलेट गुड़ी को सामान प्रोसेस रे। तो ये आमर पाउरुटी रे तैयारी सुपर क्रंची स्नैक किंबा ब्रेड कटलेट होगला बिल्कुल खावाई रेडी। आपको एमती गरमा गरम खावाई बहुत टेस्ट लगी था। टमाटो सॉस सहित ऊपर क्रंची भीतर टिके सब परिबा मसलार फ्लेवर तो बहुत टेस्ट लगी था। तेबे आपण बे प्रोसेस रे बनातु। बनैला परे आपन को केमते लागिला मो सहित आपनकर अनुभव वीडियो रो कमेंट सेक्शन रे शेयर करंतु। धन्यवाद। तो पुणी देखा नेक्स्ट वीडियो रे। आ ए पाखरे फेस आइकन को क्लिक करी मो चैनल को सब्सक्राइब करंतु।